हेलो व्यूवर, आज मैं जो वीडियो लेकर आया हूँ ये मेरे न्यू बिगिनर्स के लिए है। मेरे बहुत से न्यू बिगिनर जो बजीज़ पैरट पालना चाहते हैं उनको मैं हिदायत देना चाहता हूँ कि बजीज़ पैरट पालने से पहले मेरी वीडियो ज़रूर देख लें। आपको बजीज़ पैरट ऐसा बजीज़ पैरट ख़रीदना है जैसे ये सामने लाइट येलो कलर का है, जैसे ये ऊँग रहा है, अजीब सी आँखें इसकी ब्लैकिश हो रही हैं। इस तरह का बजीज़ पैरट बिल्कुल भी ना परचेज़ करें। इसके बाद आप भी जो भी बजीज़ पैरट परचेज़ करें उसके पैर वगैरह चेक कर लें, कहीं कोई कटा हुआ तो नहीं है पैर, या फिर कहीं किसी पैर में नील तो नहीं पड़ी है। होता क्या है, अक्सर ये ट्रांसपोर्ट होके आते हैं तो उसमें इन्हें कहीं ना कहीं इनके पैर दब वगैरह जाते हैं। उस तरह का बजीज़ पैरट भी आप बिल्कुल ना परचेज़ करें। एक और अहम बात है आपको परचेज़ करने के लिए, आप इनकी पॉटी की जगह ज़रूर देख लें। होता क्या है कि आपको वहाँ पे फ़ायदा हटे हुए दिखाई देंगे, जैसे ये देखिए एक मेरा बजीज़ जो दाना खा रहा है इसके फ़ायदा हटे हुए दिख रहे हैं और पॉटी वगैरह लगी रहती है इनके पीछे को। तो ये मेन कारण है कि इनको कभी लूज़ मोशन हुआ होगा, उसके वजह से है। उसके वजह से इनको बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है। तो जो न्यू बिगिनर हैं वो तो बिल्कुल भी ना इस तरह के बजीज़ परचेज़ करें। वैसे और तो परचेज़ कर सकते हैं क्योंकि वो उनको पूरा ट्रीटमेंट जानते हैं और वो ट्रीट करके सही कर लेंगे, लेकिन न्यू बिगिनर इस तरह का रिस्क बिल्कुल ना लें। वो एक हेल्दी बजीज़ परचेज़ करने की कोशिश करें और आप ज़्यादा छोटा पट्ठा भी ना लें। एक नॉर्मल एज सो एटलीस्ट हो ही, देखने में उसके फैदर वगैरह और एक्टिव हो। अगर वो सीधा साधा सा लग रहा है देख के आपको तो उस तरह का ना लें। एक्टिव हो, जो लड़ाई कर रहा हो, अच्छा सा चंचल हो, ऊपर नीचे उड़ रहा हो, इस तरह का बजीज़ आप लें। और जब भी बजीज़ पैरट लें तो आप पेयर में लें। पेयर में लेंगे तो बहुत ही ज़्यादा बेहतर होगा। होता क्या है कि हम लोग जब भी न्यू बिगिनर परचेज़ करना चाहते हैं तो वो कहते हैं ये येलो वाला दे दो, ये ग्रीन वाला दे दो, ये ब्लू वाला दे दो। इस तरह का आप बिल्कुल ना करें। आप इसलिए मैं आपको मेल और फीमेल में भी फ़र्क बता देता हूँ। आप जब भी चूज़ करें तो मेल और फीमेल को ज़रूर देख लें। मेल की जो सबसे मेन पहचान है वो ये है कि उसकी जो नाक है, नाक ये बोले तो जिसे सीरी भी बोलते हैं हम लोग, जो चोंच के ऊपर का जो पोर्शन है जहाँ पे आपको दो स्मॉल छेद दिखाई दे रहे हैं वो जिनकी नाक होती है उसे सीरी भी बोलते हैं हम लोग। सीरी, शेयर या सीरी, CERE, वो ब्लू या पर्पल कलर की होगी तो वो हमारा बजीज़ 100% मेल होगा। मेल अगर ब्लू बजीज़ होगी तो हमारा जो बजीज़ होगा वो मेल होगा, बोले तो नर होगा। और अगर जिसकी जो शेयर है, हमारी जो नाक है, उसकी अगर वाइट है तो वो फीमेल होगी। अगर इस तरह का कलर दिख गया इट मीन्स कि वो जो भी आप बेबी पैरट परचेज़ कर रहे हैं वो एक अडल्ट पेयर है, क्योंकि बच्चा होगा, बच्चे में ये कलर्स वगैरह नहीं आते। तो ये सबसे बड़ा फ़ायदा इसका ये भी है। तो आप इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें। अगर आपने मेरा चैनल तरांचल बर्ड्स नहीं सब्सक्राइब किया है, आप मेरे न्यू व्यूवर हैं, तो आप मेरे चैनल तरांचल बर्ड्स को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इस तरह की मैं जानकारी वाली वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिलती रहेंगी। मैंने और प्रीवियस वीडियो भी डाल रखी है और आगे डालता भी रहता हूँ आपके लिए। तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे मेरी आने वाली हर एक वीडियो का आपको नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलता रहे। ये देखिए किस तरह से ये बर्ड्स ऊपर नीचे कभी चढ़ रही हैं, कभी नीचे उतर रही हैं। इस तरह की एक्टिव बर्ड्स आप कोशिश करें परचेज़ करने के लिए। और जो भी दाना दें उनका, जो गिनारा अक्सर ये खाती हैं, उन्हें आप गिनारा, कई लोग ककनी, बड़ी ककनी भी कहते हैं, तो आप गिनारा स्पेशली ख़रीद के रख लें। ये कुछ लोग होते हैं घर में ले आए, उनको कभी कोई गेहूँ खिला रहा है, कोई चावल खिला रहा है, वो बर्ड्स बेचने वाले तो कह देते हैं कि आप कुछ भी खा लेगा, लेकिन आप गिनारा तो एक फिक्स डाइट उनके लिए रखिए। थैंक यू।